कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट चाहिए तो इस वीडियो को सेव कर लीजिए। देखो अगर आप कंटेंट बनाते हो सोशल मीडिया के लिए तो वीडियो में स्वाद लाने के लिए साउंड इफेक्ट का तड़का लगाना बहुत जरूरी है। तो ये अकेली वेबसाइट आपको देती है 30,000 से ज्यादा साउंड इफेक्ट, वो भी बिल्कुल फ्री। बस आपको गूगल पर सर्च करना है BBC साउंड इफेक्ट्स और बस तुम्हें इस लिंक पे क्लिक करना है और उसके बाद में तुम्हें हर टाइप के कैटेगरी वाइज साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, जिन्हें तुम सिलेक्ट करके सुनो, डाउनलोड करो और मस्त यूज करो, वो भी बिना साइन अप किए। तो लिंक के लिए फॉलो करके BBC कमेंट कर दो बस।